हेलो तो गाइस, कैसे हो? आई होप आप अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम सीलिंग फ़ैन रिपेयर करेंगे। आप देख सकते हैं समस्या क्या है, अभी देखते हैं और इसको रिपेयर करते हैं। इसकी जो शाफ्ट है ये वाली, ये ऊपर नीचे बहुत होती है, देखिए पुलिंग है। तो ये पुलिंग आवाज़ आ रही है इसके अंदर शाफ्ट जैसे कटी होने की। तो इसे रिपेयर करते हैं, कैसे रिपेयर करेंगे इस वीडियो में सीखते हैं। तो खोल लेना है फटाफट से। रखना, ये जो रेड वाली वायर है ये कॉमन है। आप इसको क्या नाम है, या तो फ़ोटो खींच लीजिए या तो आप इसे टेप लगा लीजिए, क्योंकि बाद में आपने इसी में जोड़ना है। तो इसे चेक करते हैं कंटिन्यूटर से। कैपेसिटर की तार हम अलग कर लेंगे। रेड वाली आपने यहाँ रखनी है। वाइंडिंग तो ठीक है, अब दूसरी पे चेक कर लेंगे। हमारी दूसरी वाइंडिंग भी ठीक है, तो यानी मोटर हमारी ठीक है, इसमें आवाज़ की दिक्कत है। सबसे पहले आपने मोटर को ही चेक करना है। कभी कभी क्या होता है, मोटर ख़राब होती है, तो इसको खोल लेंगे। तो हमारे पेंच खुल चुके हैं बिल्कुल। अब आपने इसको भी खोल लेना है। तो इसे पलटा को आपने खोलना है, इसको ऐसे। थोड़ा सा आपने इसे नीचे की तरफ ठोक लेना है शाफ्ट को, ताकि ये खुल सके। आपने इस तरह से खोल लेना है, जिस तरह से मैं पेचकस डाल के खोल रहा हूँ। तो देखिए ये अलग हो गया एकदम। फिर ये आपने इसके अंदर करके यहाँ से आपको बाहर निकालनी है, ताकि आप इसकी तार को वाइंडिंग खोल सके। तो अब इस तरह से जैसे मैं निकाल रहा हूँ, तीनों वायर आपने इसी तरह निकाल लेंगे। इसे जाके नीचे या कहीं ठोक लेना है, ताकि ऐसे बाहर निकल जाए। देखिए ये रोटर है, इसकी स्प्रिंग आपको संभाल के रखनी है, गुम नहीं करनी है, ये ज़रूरी होती है स्प्रिंग। अब आप बैरिंग की हालत देख सकते हैं, कितनी बेकार हो चुकी है बैरिंग की हालत। ये एकदम जाम पड़ी है। या तो आप इसकी सर्विस कर सकते हैं या तो बैरिंग नवी बदल सकते हैं। तो मैं तो इसकी नवी बैरिंग बदलूँगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हो रखी है। कि इसकी बैरिंग निकलेगी कैसे, सबसे पहले ये है, अगर आपके पास ऐसा पुलर है तो आप इसे आराम से निकाल सकते हैं। 6201 6202 का 6201 6202 का पुलर है ये, इसी से बैरिंग खुलेगी। निकाल के दिखाता हूँ आपको कैसे इससे खुलती है बैरिंग। सबसे पहले आपने ये कटोरी रखनी है बैरिंग कूलर की। फिर आपने ये इसके बीच में डालना है। आपने फिर ये डालना है इसके अंदर। फिर आपने इसे घुमा के नीचे लेके आना है, ताकि बैरिंग ऊपर आए। खासकर जो नए मैकेनिक हैं उनके लिए ये वीडियो है। तो आप देख सकते हैं बैरिंग निकल चुकी है। देखिए कितना बेकार हो चुका है, और मेरे हाथ भी गंदे हो गए हैं। निकाल लेते हैं, जैसे इसका निकाला वैसे ही सेम इसका निकलेगा। बस फ़र्क इतना है कि क्या नाम है, हमने 6201 के 6202 वाला जो है यहाँ से निकलेगा, बड़े वाले साइड से। आप निकाल लेना इसे। तो हम नवी बैरिंग लगा लेंगे फटाफट से। देखिए 6201 बराबर तरीके से ठोक लेना है बैरिंग को। फिर दूसरे वाले में भी लगा लेंगे 6202। फिर आपने फाइल लेनी है कुछ। आपने इस पे ये जो शाफ्ट दिख रही नीचे वाली थोड़ी ढीली थी, तो इसलिए थोड़ी रेती मार के मैंने इसे, आप देख सकते हैं मैंने इस तरह कर लिया। आप देख सकते हैं। आपने भी इस तरह इसके दांत बना लेने हैं। ये थोड़ी ढीली थी बैरिंग, इसको टाइट करने के लिए करा जाता है। फिर आपने ये वाला ले लेना, फिर इसके अंदर आपने इस तरह डाल लेना।
फिर आपने ये स्प्रिंग ज़रूर लगानी है यहाँ पर, जैसे मैं लगा रहा हूँ। फिर आपने इसको जैसे खोला था वैसे ही आपने बंद कर देना है। फिर आपने नट लगा लेना है तीनों के तीनों। इसके मैंने नट कस लिए हैं, आप इसे घुमा के देख लीजिए, एकदम फ्री घूम रहा है, आप देख सकते हैं। और जो प्ले आप देख रहे थे यहाँ, इसके अंदर प्ले भी नहीं है। फिर आपने इसकी वायरें निकाल लेनी है यहाँ से। थ्रेड हमारी कॉमन वायर थी। अब इसको मैं टेस्टिंग करके दिखाता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया चल रहा है फ़ैन। ये वीडियो कैसी लगी? अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।